एक सुंदर बाग में एक नन्ही सी तितली रहती थी। हर दिन वो रंग बिरंगे फूलों पर जाती, उनकी खुशबू लेती और मुस्कुराती रहती। लेकिन उस नन्ही तितली का एक सपना था, आसमान को छूने का। आध भाग वो रोज उड़ने की कोशिश करती, अपने नाजुक पंखों से ऊपर जाती, मगर थोड़ी ही देर में नीचे गिर जाती। वो कभी हार नहीं मानी। हर दिन वो फिर से कोशिश करती, थोड़ी उड़ान, थोड़ा गिरना और फिर से उठना। एक दिन सुबह की हल्की धूप में जब बादल मुस्कुरा रहे थे, तितली ने अपनी सबसे बड़ी उड़ान भरी। वो बादलों के ऊपर पहुंच गई और पूरे आसमान में चमकने लगी। बादल ताली बजा रहे थे, सूरज मुस्कुरा रहा था और तितली को उसका सपना मिल गया था।